अरे दौड़ाइए ना जाट भाई। दौड़ाइए दौड़ाइए दौड़ाइए। नहीं नहीं दौड़ा नहीं दौड़ा नहीं दौड़ा। दौड़िए खुद दौड़ेगा। दौड़ाइए ना। दौड़ाइए ना। अच्छा मैं दौड़ाइए ना इसको। एक थप्पड़ लेकर भागिए। जाना। नहीं भागा डॉग नहीं भागा नहीं दौड़ रहा। इसे दौड़ाइए। उस टाइम भागा था। दौड़ाइए ना आजाद भाई। ज़्यादा पास नहीं चाहिए। हाथ चाट लिया। नहीं जरा थप्पड़ मारे हाथ चाटा कैसे? दिल्ली से हमारा बेटी दिल्ली है ना, दिल्ली से डर जाएगा। दिल्ली से डरेगा। वहाँ पे एक बिल्ली है। वहाँ पे छोटी सी बिल्ली और डॉग बिल्ली से डरने वाला है। बोला बिल्ली बोला डॉग नहीं जरा। बिल्ली से डर गया बच्चा। छोटा बच्चा डॉगी बिल्ली से डर गया। डरपोक डॉगी है बिल्ली से डर गया। छोटी बच्ची बिल्ली से डर गया। दम तो आजाद भाई को पूरा रोज तक दौड़ा दे। डॉगी बाबू प्लीज आजाद भाई को दौड़ा दो बड़ा वाला, जैसे अभी 2 मिनट पहले दौड़ाए थे जब मैं वीडियो नहीं बना रहा था। आजाद भाई दौड़ाइए। इसे दौड़ाइए ना। दौड़ाइए दौड़ाइए ना। अरे यार दौड़ाइए ना प्लीज। मजा आया आजाद भाई। एक बार तो दौड़ाइए तो सही भाई। लू टाइगर लू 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 मली। टाइगर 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 बिल्ली से लड़ने आ रहा। बिल्ली छोड़ देगा फिर उड़ा देगा। बिल्ली आपके घर में रुक गई है। टाइगर बाबू टाइगर मुझे भागने दो, फिर जो कहना है कह लेना। पाँव मिला देखो, हाथ मिलाना बोलते हैं, हाथ मिला रहा था अभी। मैं पता नहीं कहाँ से अंदर भाई को दला बिस्कुट ले आएंगे उसका देखना, इसका अंदर ढुका देंगे। मुँह फाड़ा। आजाद भाई आपके पीछे लोग भागते रहता है जब। और ये गाइस आप देख सकते हैं कि आजाद भाई हम लोग पाव मिला रहे हैं इस बेकार से मोहल्ले के डॉगी के साथ। नहीं हम लोग का वेट करेक्टर डॉगी है। ये डॉगी है तबू दिखा जूम में दिखा नहीं, हाँ देख जूम में दिखाओ, कुछ नहीं दिख रहा।
आए मुझे डर लग रहा है। मुझे देखो रोटी रोटी से हम लोग डॉगी को दौड़ाएंगे गाइस। रोटी से हम लोग आज डॉगी को वहां तक दौड़ाएंगे। अंदर नहीं घुसाने का, अंदर नहीं। ये तो लोग चले फिर दौड़ाइएगा। उसे एक बाइट खिलाइए फिर लेके आइएगा। उसे नहीं नहीं बहुत डरा दिया दूर तक डॉगी को डरा रहे हैं आप तो। कहाँ गया? अय्या गिलास भी ले लेगा। ये महाशय तो मतलब बाइक के ऊपर से डॉगी उठा लिए, भाग गया। आजाद भाई आप भी भाग गए। वो कहीं कोने पे भाग गए आजाद भाई आप तो। हाँ बड़ी मम्मी को बुला के लेके आओ। अम्मी और ये मस्त डॉग है। ला दीजिए।